आपकी बेगम आपके पैर दबाए, जब आपका सर दर्द करे आपका सर दबाए, आधी रात को भी अगर आपको भूख लगे तो ताजी रोटी बनाकर आपके लिए लेकर आए, आपके साथ कभी बहस ना करे। जानते हैं इस फीलिंग का नाम क्या है? वहम। ये एक वहम है जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं।